अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शाहज़ेब कमर। ये मैंने दरा से ऑर्डर किया है जॉर्ज शानदार कृषि का, ठीक है, ओरिजिनल है बिल्कुल। और ये मुझे मिला है, ये मैंने ज़रा थोड़ा टाइम से ऑर्डर कर लिया है, तकरीबन 6 महीने हो गए इसको ऑर्डर किए। तो अब ये इसकी कीमत बढ़ गई है, मेरे ख्याल से 14 या 15 रुपये का हो गया। तब मैंने किया था तो ये 12 रुपये का था, अभी भी शायद मार्केट में 12 का ही है। तो ये मुझे मिला सस्ता है, तकरीबन मुझे ये पड़ा है 11 रुपये का एक पड़ा, ठीक है। इधर 12 रुपये की एक प्राइस हो गई है। तो ये दराज से दराज जिंदाबाद। 10% आपको डेबिट और क्रेडिट कार्ड पे डिस्काउंट भी मिलता है। इसके अंदर सासेट जो हैं 12 रुपये का एक है। और देख लेते हैं टोटल इसके अंदर सासेट हैं कितने, यहीं से देख लेते हैं, ठीक है। निकाल के दिखा देते हैं। ये इनका कहना है किस लिए ये और फ्लू कफ कोल्ड थ्रोट इरिटेशन एंड फीवर इज ऑल वन साशी नकम कप ऑफ हॉट वाटर एंड टी स्लिप स्लोली। आराम से पिए इसको, 3 टाइम कहते हैं पिए, ठीक है। मैंने वैसे पिया है, अब थोड़ा सा वक्ती तौर पे तो अफाका मिलता है, लेकिन परमानेंट इलाज नहीं है। अगर आपको क्रोनिक नज़ला ज़ुकाम खांसी है तो अपने डॉक्टर से, करीबी डॉक्टर से रजू करें। वैसे बेहतर तो ये होम्योपैथिक डॉक्टर से आप रजू करें, क्योंकि वो उनमें कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। एलोपैथिक में साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा है, मैं तो आपको देख के बताऊँ। अच्छा, कीमत जो इनकी बनती है ना, एक पैकेट में निकले हैं 12.30, ठीक है। यानी कि 30 पैकेट निकले हैं, लेकिन सेलर इतना अच्छा है, उसने एक साशिर जो है गिफ्ट के तौर पर दे दी है। और एक साशिर की कीमत है 12 रुपये, ठीक है। अच्छा, उसने मज़ीद भी डिस्काउंट दिया हुआ, 360 का है ना, तो उसने 350 का लगाया पैक ही ऑलरेडी पहले ही, ठीक है। तो आप लोग भी दराज से ऑर्डर करें, मैंने बताया काफ़ी फ़ायदा। मैं दराज का कोई प्रमोटर नहीं हूँ, उनकी कोई प्रमोशन नहीं करता। मैं सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों के लिए, आपको ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, आप लोग भी बेनिफिट उठा सकें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।